दोस्त ये बोतल 1 मिनट के अंदर पियो 300 इनाम दूंगा। पी नहीं सकते हम। नहीं पी सकते दोस्त, ये बोतल 1 मिनट के अंदर पिए 400 इनाम दूंगा। 1300 दूंगा, 1.5 लीटर बोतल पीनी है। हाँ ये लो, ये पहले पैसे लो। ये 1300, डकार भी नहीं देना, 1.5 मिनट है तुम्हारे पास, ठीक है। 3, 2, 1 स्टार्ट। चल भाई ये क्या भाई, ठीक है इसको भी पियो यार, ये तो इसको बोनस मिल गया, फ्री में बोनस मिल गया। ठीक है भाई 10 सेकंड हो चुके हैं, डकार दिया तो सब कुछ खत्म भाई, नहीं देना, नहीं डकार नहीं देना, ये चीज ठीक है। डकार आया तो समझो इनाम गया यार, ये बीस्ट मूड है। ठीक है भाई अभी 1 मिनट बाकी है तुम्हारे पास, सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड गुजरे हैं। जबरदस्त ये स्टॉप जी यार, ये देखो ये 38 सेकंड के अंदर भाई बोतल पी गए, लेकिन डकार भी दे दिया। हमारा चैलेंज एंड हो चुका था, कोई बात नहीं, डकार दे दिया।